जब यह आदमी चिकन का पीस काट कर खाने लगा तो उसका वफादार कुत्ता उसे रोकने की कोशिश करने लगा। आदमी को हैरानी हुई कि उसका कुत्ता अचानक इतना बेचैन क्यों हो रहा है, लेकिन उसने हल्की सी डांट देकर मना कर दिया। लेकिन डॉगी जिद्दी था। वह जल्दी से किचन की तरफ भागा और अपने मुंह में एक सोडा लेकर वापस आया ताकि आदमी चिकन का पीस छोड़ दे। आदमी को लगा कि कुत्ता खुद खाना चाहता है, लेकिन हैरानी की बात यह थी कि डॉगी ने वह टुकड़ा खाने के बजाय अपने मुंह में दबाया और तेजी से बाहर भाग गया। आदमी हैरान होकर उसके पीछे गया और बाहर जाकर देखा कि डॉगी ने वह टुकड़ा अपनी माँ की कब्र पर रख दिया। वह चुपचाप वहाँ बैठा रहा जैसे अपनी माँ को याद कर रहा हो। उसे पता था कि उसकी माँ को यह खाना पसंद था और शायद यह उसका अपनी माँ से प्यार जताने का तरीका था।